हेलो दोस्तों, सुबह सुबह गुड मॉर्निंग। देखिए कौन सी चिड़िया ये टहल रही है। ऊपर ही जहाँ पाथती हूँ वहाँ पे आई है और ये जो चोंच मार मार के खा रही है जमीन में। एक कौन सी चिड़िया है, आप लोग पहचानते हो कि नहीं? नहीं पहचानते हो तो हम बता रहे हैं। ये चिड़िया है ना, दो चिड़िया है, मतलब दोनों मुड़ बनहनी कहते हैं इसको। गांव में की भाषा में इस चिड़िया को मुड़ बनहनी कहते हैं। देखिए कैसे दोनों खा रही हैं दाने। और देखो ये भुजैटा बैठा है बांस पे, जो खंभा गड़ा है ना, ये भुजैटा बैठ के ये भी खा के मस्ती कर रहा है। और ये मैं भिटहुर लगाई हूँ, मुझे वो वाला भिटहुर नहीं आता।